अस्सलाम वालेकुम बसिमल्स वरम् तो दोस्तों कैसे मिजाज हैं आप सबके उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस देख रहे होंगे तो दोस्तों आज की वीडियो जो है बनाने का मकसद ये है कि चंद ऐसे जुमले जो कि रिएक्शन के साथ मैंने अपलोड किए हैं जैसा कि कोई शख्स अरेबिक बोलता है उसको मैंने स्लोमो में डालकर आप लोगों को समझाने की कोशिश की है और ये बहुत अच्छी कोशिश है इससे हज़ारों नहीं लाखों लोग जो है इस ट्रिक से अरेबिक सीख रहे हैं और मैं चाहता हूँ कि आप भी इसी रिएक्शन के साथ बोलें जिस तरह से ये लोग अरब के बोलते हैं ठीक है ये साथ में ऐड करने का मकसद ये है कि आप लोग इनका एक्सेंट भी अच्छी तरह से जान लें और ये कब बोला जाता है ये भी आप जान लें ठीक है तो चले वीडियो का आगाज़ करते हैं और वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बसानी पहुँच सके और इसके अलावा हमारा व्हाट्सएप का चैनल भी जो है वो हमने क्रिएट कर लिया है लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है आप जाकर जैसे ही प्रेस करेंगे हमारा व्हाट्सएप चैनल को भी फॉलो कर ले, ठीक है तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं मतलब होता है यानी कि रुको रुको ठीक है फी ऐस यानी कि कौन सी जमात में यानी कि कौन सी क्लास में आई का मतलब होता है कौन सी या किस जमात में ठीक है एन त यानी कि तुम पढ़ते हो तदुरस का मतलब होता है यानी कि यू आर स्टडिंग ठीक है आप किस जमात में स्टडी करते हो ठीक है दोबारा से सुन लें वफ़ वफ़ फ़ीए सफ़ एंत त यानी कि रुको रुको तुम किस जमात में पढ़ते हो यानी कि वेट वेट विच ग्रेड या विच क्लास डू यू स्टडी इन अच्छा ये आप किसी से तब भी पूछ सकते हैं जब आपने उससे पूछना है कि आप किस जमात में पढ़ते हो जब आप किसी का इंटरव्यू कर रहे हो या आपसे वैसे ही जनरल नॉलेज के लिए पूछते हैं तो आप उससे ये कह सकते हो कि आई ये सफ बंथ दुरुस्त ठीक है ना यानी कि किस जमात में आप पढ़ते हो ठीक है चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं यानी कि सेकंड ईयर में सेकंड ईयर को कहते हैं तानी ठीक है अब ये जब किसको आपने कहना है कि चलो अंदर जाओ तो अरेबिक में बोलते हैं यल्ला का मतलब होता है यानी कि चलो या वलद यानी कि ए लड़के ठीक है अदखुल हैया अदखुल का मतलब यानी कि अंदर दाखिल हो जाओ अंदर एंटर हो जाओ और हैया का मतलब होता है फ़ौरन यानी कि राइट नाउ ठीक है ना अभी हैया का मतलब तब कहा जाता है जब आप जल्दी में हो तो आप कहते हैं हैया हैया अभी है भी हैया यानी कि फ़ौरन फ़ौरन जल्दी जल्दी ठीक है ना ये तब हैया कहा जाता है दोबारा से सुन लें वालद अदखुल हैया यानी चलो लड़के अंदर जाओ अंदर एंटर हो फौरन ठीक है क्योंकि ये जो है स्कूल का एक वॉचमैन है और लड़के जो है जैसे ही लेट आते हैं तो वॉचमैन अक्सर बोलते हैं जब भी आप कोई जल्दी में हो तो आप हमेशा जो है बोलते हैं जल्दी जल्दी ठीक है ना सुरा सुरा लेकिन यहाँ पर हैया हैया का मतलब भी यही होता है कि फौरन ठीक है अगर वीडियो पसंद आ रही तो इसको लाइक करें चले अब हम आगे बढ़ते हैं अब ये जो है अक्सर तफतीश के दौरान भी ये जुमला आपके सामने आ सकता है तो आपने घबराना नहीं है ठीक है वो गिफ्ट का मतलब तो आपको पता ही होगा कि रुको शंता, यानी कि बैग खोलो ठीक है ना ये जब कोई चेकिंग करने वाला जब आता है जिसने अक्सर ये एयरपोर्ट पर भी ऐसा जो है बोला जाता है तो ये जुमला जो है नोट कर लेंता यानी कि अपना बैग खोलो ठीक है वोलत गाउम वोलत गाविम इस लफ्ज़ को भी याद कर लें वलत यानी कि मजहमत मत करो ठीक है ना ये तब कहा जाता है यानी कि जब आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि अगला बंदा आपसे बहस करेगा या मजहमत करेगा तो आपने उसको कहना है वलत गाउम यानी कि मजहमत मत करो ठीक है बहस व तकरार मत करो रजिस्ट मत करो ठीक है ना यानी कि वेट ओपन द बैग एंड डोंट रिजिस्ट ठीक जो है जो स्टूडेंट है वो अब हैरान होके कह रहा है कि लेश यानी कि क्यों आना यानी कि मैं इश्म सऊई यानी कि मैंने क्या किया है ठीक है लेश आना इश्म सऊई यानी कि क्यों मैंने क्या किया है ठीक है ये हैरानगी के साथ वो पूछ रहा है कि मैंने ऐसा क्या किया है कि तुम मुझे कह रहे हो कि शंता खोलो ठीक है अगर आप भी ये बोलना चाहें जब कोई भी शख्स जो कि हुकूमत में नहीं है और आपसे आपकी चेकिंग पूछ रहा हो कोई भी मसला हो तो आप जवाब और उसको कह सकते हैं कि क्यों क्या हुआ है यानी कि लेश आना इश्म सऊई क्यों मैंने क्या किया है ठीक है वाई आई डन ठीक है अगर वीडियो पसंद आ रही है तो उसको लाइक करें चले अब हम आगे बढ़ते हैं अगर... तो अब देखो ये कितनी स्पीड में बोल गया है अक्सर आप लोगों को सवाल आता है कि ये इतनी स्पीड में बोल जाते हैं हमें समझ में नहीं आती तो मैं इसलिए हमेशा इसको स्लोमो में कर करके जो है आप लोगों को समझाता हूँ ताकि आप अच्छी तरह से समझ सकें वो कह रहा है रहे हैं अगुल देखिए अब ये हैया जो है यहाँ पर दोबारा जो है इस्तेमाल किया गया चले तो हम एक एक लफ्ज का मतलब जान लें उसके बाद हम ट्रांसलेशन करेंगे अगुलक यानी कि मैं कह रहा हूँ तुमसे ठीक है अगुलक मैं तुमसे कह रहा हूँ इफ्तहशंता यानी कि बैग खोलो ठीक है वो लतगा यानी कि बहस मत करो तकरार मत करो हैया यानी कि फौरन अभी ठीक है दोबारा सुन लें अगुलक अफतःशंता वलत गाउम यानी कि मैं कह रहा हूँ बैग खोलो और मजहमत मत करो फौरन है मतलब फौरन तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो ये चंद जुमले जो हैं आज की वीडियो जो है थोड़ी सी मैंने शॉर्ट बनाई है लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप ये पाँच पाँच छः छः जुमले करके भी डेली बेसिस पर अगर आप सीखें तो आप माशाल्लाह से विद इन मंथ्स जो है एक अच्छी अरेबिक सीख सकते हैं ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अगर वीडियो आज की पसंद आई है तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए दुआओं में याद रखें अल्लाह हाफिज़